तो है दोस्तों, चलिए आपको कुछ दिखाता हूँ। कुछ आपको दिखाना है। हमारे घर में एक जंगली कबूतर अपना घोंसला बनाई हुई है, तो सोचा आपको भी दिखाऊं। ये हमने देखा आज तकरीबन शाम के वक्त, और ये देखिए क्लियरली मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। वो देखिए, वो उधर घोंसला बना के अंडा दे करके बैठी हुई है। तो अभी हम इसके नीचे अपने पालतू कबूतर का अंडा रखेंगे और फिर बेबीज़ निकालेंगे। देखते हैं कितने हेल्दी बेबीज़ निकलते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। बाय बाय।